શ્રી સેના દ્વારા મધ્યપ્રદેશમાં નવા પ્રદેશ પ્રમુખની વરણી કરવામાં આવી છે ઉમેશ પ્રજાપતિની પ્રદેશ અધ્યક્ષ તરીકે વરણી કરવામાં આવી છે હિન્દુ બાળકીઓને મુક્ત કરાવનાર શ્રી મધ્યપ્રદેશને નવા પ્રદેશ પ્રમુખ મળ્યા છે શ્રી દ્વારા મધ્યપ્રદેશમાં નવા પ્રદેશ પ્રમુખની વરણી કરવામાં આવી છે ઉમેશ પ્રજાપતિની પ્રદેશ અધ્યક્ષ તરીકેની વરણી કરવામાં આવી છે વર્ષ બે હજાર ઓગણીસમાં શરૂ થયેલી આ સંગઠન દ્વારા અત્યાર સુધીમાં દેશભરમાંથી બસો જેટલી હિન્દુ યુવતીઓને લવજીહાદના जंगलों में मुक्त कर आवेचा साथ ही 2000 ने आरटीई अंतर्गत शाळा में प्रवेश पण अपावयो आपका नाम हितेश विश्वकर्मा श्री बजरंग सेना राष्ट्रीय अध्यक्ष की कॉन्फ्रेंस का क्या उद्देश्य आज बहुत ही महत्वपूर्ण सूचना है और हमारे लिए सौभाग्य की बात है कि हम मध्य प्रदेश के नए प्रदेश अध्यक्ष के रूप में श्रीमान उमेश प्रजापति जी को नियुक्त किया जा रहा है इस उपस्थिति का खास कारण यह है कि उमेश प्रजापति के जो विचार हैं वो हिंदुत्व से बिल्कुल मिलजुल रहे हैं और श्री बजरंग सेना के नेतृत्व में उमेश प्रजापति जी बिल्कुल काम करने के लिए तैयार हैं इसका उद्देश्य क्या है युवाओं को जोड़ना लव जिहाद पर काम करना गौ माता पर काम करना महिला महिलाओं की रक्षा करना खासतौर से बहनों की रक्षा करना क्योंकि हम अक्सर देखते हैं कि लोग होते हैं सुल्तान बन जाते हैं प्रवीण तो इस पर भी हमें बहुत काम करने की ज़रूरत है जब हम इस पर काम करेंगे तो हमारा भारत भारत रहेगा हिंदू राष्ट्र अग्रेस होगा और उसके लिए खास मुहिम मध्य प्रदेश में चलाई जाएगी जिसका नेतृत्व उमेश प्रजापति जी करेंगे